पाकिस्तान के 5 स्टार रेस्टोरेंट की आज आपके साथ रेसिपी शेयर करूंगा। क्रीमी चीजी चिकन फ्राई बोटी बहुत ही इजी रेसिपी है। ईद आ रही है, आप इसको झटपट से बना सकते हैं। इसके लिए हमें 500 ग्राम चिकन चाहिए, बोनलेस चिकन चाहिए बगैर हड्डी के। इसके अंदर मैरिनेशन के अंदर नमक, काली मिर्च और इसके अंदर लहसुन पाउडर शामिल करेंगे, फिर कुटी हुई लाल मिर्च, फिर इसके अंदर चाट मसाला, मस्टर्ड पेस्ट, सिरका और इसके अंदर रेड चिली सॉस शामिल करेंगे। फिर इसके अंदर मैदा शामिल करेंगे, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको 2 घंटे का रेस्ट दे देंगे। 2 घंटे बाद इसको हमने मीडियम गरम ऑयल के अंदर फ्राई कर लेना है। अच्छा, फ्राई करने का जो मेथड है ना, यहाँ पे 5 से 6 मिनट लगेंगे इसको। तो ऊपर से क्रिस्पी होगा, अंदर से चिकन जूसी हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे साल्टेड बटर लेना है। इसके अंदर हमने लहसुन चॉप किया हुआ और सब्ज मिर्च शामिल करनी, फिर इसके अंदर फ्रेश क्रीम शामिल करनी है, दूध शामिल करना है, अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। फिर इसके अंदर चीज शामिल करनी है, ये मेरे पास पिज्जा चीज है। इसके अंदर नमक, काली मिर्च और कुटी लाल मिर्च शामिल करेंगे, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जब चीज इसके अंदर अच्छी तरह मेल्ट हो जाए तो इसके अंदर चिकन शामिल कर देंगे। चिकन शामिल करके इसको सिर्फ 1 मिनट के लिए हमने हिलाना जुलाना है और इसको सर्व कर देना है। इसको आप पराठे के साथ, खमीरी रोटी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही मजेदार ये क्रीमी चीजी फ्राई बोटी हमारी तैयार हो चुकी है।